तुम? क्या कर रहे हो? अभी तो गिरे होते। बताओ, वहाँ पे ट्रैक्टर चल रहा है, उसको नहीं देख पा रहे हो तुम? जाओ उसको देखो, जाओ। कहाँ भाग रहे हो? मैं पास नहीं आ रहा है वो। कहाँ जा रहे हो? ट्रैक्टर देखने? देखो ट्रैक्टर, जाओ ट्रैक्टर के पास जाओ।